रेडियो हिंदुस्तान नमस्कार आप सुन लए हैं रेडियो हिंदुस्तान और मैं हूँ आपके साथ हर्जे अन्जू मित्रों आज नौ मईई है नौ मईई एक बहुत ही विशेश दिन है और आज के दिन एक ऐसे टेश भक्त एक ऐसे राजा का जन्म हुआ था एक ऐसे शोरवीर का जन्म हुआ था जिसके वीरता के डंग के आज भी बसते हैं लोग उन्हें अपना आदर्श मानते हैं इतिहास में वो एक वीर पुरुश के नाम से प्रसिद्ध है जी हाँ मैं महाराना प्रताप की बात कर रही हूँ उनका जन्म मै को हुआ था और आज मैं एक कविता सुनाने जा रही हूँ महाराना प्रताप के घोडे चेतक के कहानी मुगलिय सल्तनत से मरते दम तक तक कर लेने वाला राजपूत आन बान और शान के द्वजा वाहक महाराना प्रताप का जन्म राजस्थान के कुम्बलगड में महाराना उदै सिंग के घर पर हुआ था महाराना प्रताप के बारे में कुछ ऐसी बाती है जिनके बार एक बारगी लोगों का विश्वास करना मुश्किल है लेकिन वो सत्य है जैसे उनके भाले का वजन 81 किलो छाती का कवज 72 किलो भाला कवज ढाल और दो तलवारे मिला कर कुल वजन 208 किलो था ये सारी चीजे आज भी उदैपूर राजगराने के संगराले में सुरक्षित हैं साथ फीट और पांच इंच लंबे प्रताप के घोड़े के बारे में कई किस्से हैं उनके घोड़े का नाम चेतक था आज आपको चेतक की वो कविता सुनाएंगे जो कभी भारत के सरकारे स कोलों के पाठे करम का हिस्सा हुआ करती थी जी हां श्याम नाराइंट पांड़े जी की चेतक पर लिखी कविता भी प्रताप की तरह अजर अमर लोगों के बीच शब्दों में अजर अमर है रण चौकडी भर भर कर रण बीच चौकडी भर भर कर चेतक बन गया निराला था राणा प्रताप के घोडे से पढ़ गया हवा का पाला था गिर्तानक अभी चेतक तन पर राणा प्रताप का कोडा था वह दोड रहा अरी मस्तक पर या आस्मान पर घोडा था जो तनिक हवा से बाग हिली लेकर सवार उड जाता था राणा की पुतली फिरी नहीं तब तक चेतक मुड जाता था बकरों से बाग लडे बिड़ गये सिंगम्रिक छोनों से घोडे किर पड़े गिरे हाथी पैदल बिच गये बिचोनों से हाथी से हाथी जूच पड़े भिड़ गये सवार सवारों से घोडों पर घोडे तूट पड़े तलवार लडी तलवारों से है रुंड गिरे गजमुंड गिरे, है रुंड गिरे गजमुंड गिरे, कट-कट अवनी पर शुंड गिरे, लड़ते लड़ते अरी जुंड गिरे, भूपर है विकल बितुंड गिरे चण महाप्रले की बिजली से तलवार हाथ की तडप तडप है गजरत पैदल भगा भगा लेती थीर बीरी बैरी वीर हडप चण पेट फट गया घोडे का हो गया पतनकर कोडे का भूपर सातंक सवार गिरा चण पता न था है जोडे का चिंगार भगा भै से हाथी लेकर अंकुष पिलवान गिरा जटका लग गया फटी जालर होदा गिर गया निशान गिरा कोई नत मुख बेजान गिरा करवट कोई उत्तान गिरा रण बीच अमित भीशन तासे लड़ते लड़ते बलवान गिरा होती थी भीशन मार काट अतिशेरां से चाया था भै था हार जीत का पता नहीं चण इधर विजय चण उधर विजय था हार जीत का पता नहीं चण इधर विजय चण उधर विजय कोई व्याकुल भर आहर रहा कोई था विकल कर रहा रहा लोहू से लतपत लोथो पर कोई चिल्ला अल्लह रहा धर कहीं पड़ा सिर कहीं पड़ा कुछ भी उनकी पहचान नहीं शोनित का ऐसा वेग बढ़ा मुर्दे बह गए निशान नहीं मेवाड के सरी देख रहा केवल रण का न तमाशा था वह दोड़ दोड़ कर करता था रण वह मान रक्त का प्यासा था चड़कर ते चेतक पर घूम घूम करता मैना रखवाली था ले महा मृत्य को साथ साथ मानो प्रतक्ष कपाली था रण बीच चोकडी भर भर कर चेतक बन गया निराला था राणा प्रताप के घोड़े से पढ़ गया हवा का पाला था गिरता न कभी चेतक तन पर राणा प्रताप का कोड़ा था वर दौर रहा अरी मस्तक पर या आसमान पर घोड़ा था